है दोस्तों, ये देखिए ये रॉयल एनफील्ड हिमालया। तो इसका चेन का साउंड करता है टक टक टक, जैसे कि चेन लॉक होता है, चेन लॉक बार बार चेंज करते हैं तो फिर वही इसका चेन का साउंड बंद नहीं होता है। तो इसको क्या करना पड़ेगा, तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए ये चेन स्प्रोकेट जो सामने वाला होता है, तो इसको ये रेंच से हम खोलेंगे और नाट, इसका नाट जो है उसको हम खोलेंगे। खोल दिया, देखिए ये 30 नंबर रेंच चाहिए, उससे हम खोल दिया इस नाट को। नट को खोलने के बाद इसको क्या करना पड़ता है, इसको पलट दिया। ये देखिए इसको पलट दिया, पलट के इसको फिटिंग कर दिया। तो अभी क्या होगा, इसको पलट के फिटिंग करने से क्या होता है, इसका चेन लॉक का जो साउंड होता है वो साउंड पूरा बंद हो जाएगा। इसका चेन लॉक बार बार चेंज करने से भी ये बार बार टक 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 करता रहता है। जब गाड़ी चलने से टक टक करता है, तो ये अभी चेन लॉक का साउंड पूरा बंद हो जाएगा। इसका चेन लॉक चेंज करने से कोई फ़ायदा नहीं है। चेन लॉक चेंज करने से 2-3 दिन में फिर से आ जाता है। तो वही अभी इसको जब पलट दिया चेन स्प्रोकेट, तो अभी क्या होगा, इसका पूरा चेन का साउंड बंद हो जाएगा। तो अभी इसको हम चेंज करके पलट के ये नाट लगा दिया, और अभी नाट को कर देंगे टाइट। इसका 30 नंबर नाट होता है, तो उसको हम खोल के पलट दिया और अभी इसको कर देंगे टाइट। ये देखिए ये हो गया पूरा टाइट, और ये खोलने के टाइम में बहुत टाइट रहता है। तो देखिए इसको गियर में देके और पीछे का ब्रेक मार के पूरा ज़ोर से मार पकड़ना चाहिए। उसके बाद इसको कर देंगे पूरा टाइट, टाइट करके फिटिंग कर देंगे। और फिटिंग करने से इसका जो चेन का साउंड होता है, चेन का साउंड पूरा बंद हो जाएगा, चेन का साउंड नहीं रहेगा। और इसको क्या करना, पाइप से पूरा टाइट करके फिर भी इसका हथौड़ा मारना चाहिए। हथौड़ा मारने से क्या होता है, कोई रिस्क नहीं रहता है। ये हो गया पूरा टाइट। तो अभी इसका चेन कवर फिटिंग कर देंगे। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़।